गर्मियों में कौन से फल खाते हैं और सर्दियों में कौन से फल खाते हैं। आपको ये क्या दिख रही है, क्या दिख रहा है ये फलों की रेडी। राजदीप सिंह, फलों की रेडी। इस रेडी में गर्मियों में और सर्दियों में दोनों मौसमों में खाए जाने वाले फल दिख रहे हैं। मनकीरत, हाँ जी, नो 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 नो, हम बताएंगे अभी, ठीक है। ये वाले फल हैं जो हम दोनों मौसमों में खाते हैं। मनकीरत सिंह, इधर देखो बच्चे, ओके। राजदीप, काउंसलर बच्चे, जी ध्यान से देखना बच्चे, इधर देखो, ये क्या है, फलों की रेडी। क्या है ये, फलों की रेडी। आज हम क्रिया करेंगे गर्मियों में कौन से फल खाते हैं और सर्दियों में कौन से फल खाते हैं। इस रेडी में गर्मियों में सर्दियों में खाए जाने वाले फल बताए गए हैं। आप सभी को दिख रही है ना ये, बोलो हाँ जी। इधर देखो बच्चे, इधर ध्यान से, वेरी गुड। आपने ये बताना है गर्मियों में अब कौन सा मौसम चल रहा है, गर्मी का है, हाँ जी, गर्मियों का मौसम है। देखो हमने पंखे चला रखे हैं, तो आपको पता होगा आपके घर में पापा कौन सा फल लेकर आते हैं, कौन सा फल लेकर आते हैं। ध्यान से देखो, गर्मियों में हम ज्यादा खाते हैं बनाना, बनाना, केला, केला। ये ऐसा फल है जो हम गर्मियों में भी खाते हैं, सर्दियों में भी खाते हैं, दोनों सीजनों में खाते हैं। और देखो बच्चे, इधर देखो, ये वाला कौन सा फल है, ये वाला फल है एप्पल। सभी बोलो एप्पल, एप्पल। मनकीरत सिंह, इधर देखो बच्चे, एप्पल। सेब, सेब। गुरकीरत, सेब। सेब भी ऐसा फल है जो हम गर्मियों में भी खाते हैं, सर्दियों में भी खाते हैं। अब भी खा रहे हैं हम और सर्दियों में भी खाएंगे। और ये देखो, ये क्या है, बोलो वाटरमेलन। वाटरमेलन सहजा, वाटरमेलन। तरबूज, तरबूज। ये रहा देखो इसके जैसा, सभी खाते हो ना अब, हाँ जी। कौन कौन सा बच्चा खाता है, ओके, कौन लेकर आता है, पापा, पापा। कहाँ से लेकर आते हैं, बाजार से। बाजार में ऐसी फलों की रेडी लगी होती है, वहां से लेकर आते हैं।